આગેવાની હેઠળની એક ઉચ્ચ સ્તરીય ટીમે બુધવારે પુરી જગન્નાથ મંદિરના પ્રથમ તબક્કાનું નિરીક્ષણ કર્યું હતું સભ્યોની ટીમે ભગવાન જગન્નાથના માટે જરૂરી દસ્તાવેજો અને અન્ય પાસાઓ લેઝર સ્કેનરનો ઉપયોગ કરીને વિગતવાર મૂલ્યાંકન કર્યું હતું બુધવારે પુરી જગન્નાથ મંદિરના રત્ન ભંડારના પ્રથમ તબક્કાનું નિરીક્ષણ કર્યું હતું એસઆઈની આગેવાની હેઠળથી એક ઉચ્ચ સ્તરીય ટીમે નિરીક્ષણ કર્યું હતું

ग्राउंड सर्वे की कामगी शुरू करवी जरूरी है आम रडार सर्वे पूर्ण था बाद टनल हाश्री विषय कई कही सकते अनुसार पूर्व निर्धारित अनुसार आज आज प्रीलिमिनरी सर्वे काम हुआ उसी में प्रीलिमिनरी सर्वे काम से हो चुके प्रिलिमिनरी सर्वे काम हुआ और उसमें जो टेक्निकल पर्सन एक्सपर्ट आए थे एडीजी आए थे और जियोग्राफिकल जो फिजिकल सर्वे का हुआ वो जो जो हुआ अभी आंखों देखी हुआ मैशी कुछ नहीं आ सका क्योंकि उनको मालूम नहीं था कि ये सिचुएशन कैसा रहेगा एरिया क्या रहेगा काम कैसा करना होगा कौन एक्सपर्ट यहाँ काम में आएगा ये तो सब कुछ को मालूम नहीं था इसलिए आज वो प्रारंभिक अनुसंधान करके उसमें उपनीत हुए कि कुछ मशीन्स लगेगा कुछ मशीन्स लेजर स्कैनिंग हो गया आज लेजर स्कैनिंग हो गया नहीं लेजर स्कैनिंग में देखो आप मेटेरियल ऑब्जेक्ट आता नहीं लेजर स्कैनिंग में उसका तोड़फाड़ कितना हुआ है वो दिखाई हुआ और हम अपने साथ नेशनल जियो फिजिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट हैदराबाद के वहाँ के साइंटिस्ट चीफ साइंटिस्ट हैं वो भी हमारे साथ आए तो हमने एक यहाँ का जो अभी आज का हमारा मुख्य उद्देश्य था कि हम लोग यहाँ का डॉक्यूमेंटेशन करेंगे और हम लोग यहाँ का लिडा सर्वे जो है वो हम लोग यहाँ पर करेंगे तो आज का हमारा यही एक उद्देश्य था जिसका कि हमने काम किया है अब हमारा ये जो एन की टीम है वो दोबारा बहुत ही जल्दी यहाँ पर दोबारा आएगी और वो फिर जो है ग्राउंड पैनिटेटिंग रेडार सिस्टम का जो सर्वे है वो यहाँ पर वो करेगी ઉચ્ચ સમિતિના અધ્યક્ષ જસ્ટિસ વિશ્વનાથ રથે જણાવ્યું હતું કે પ્રારંભિક તપાસ નિષ્ણાતોની ટીમ દ્વારા કરવામાં આવી છે જે પણ જરૂરી હતું અને ટીમે સખત મહેનત કરી છે હજુ સુધી કોઈ નિર્ણય લેવામાં આવ્યો નથી કારણ કે પરિસ્થિતિનું હજુ સુધી મૂલ્યાંકન કરે છે ભાવનગર